Hello students, a very very good evening to all of you. Welcome to my channel. This is a very important class on Indian English Literature Part 12, and today we will read two major writers. One is Jhumpa Lahiri and another is Kamala Markandeya. But before starting, I want to give you a brief introduction about myself. My name is Rishti Mukherjee. I have qualified NTA UGC NET exam in English Literature 4 times and have also qualified West Bengal SET examination. I have 2 years of teaching experience. Moreover, I have also taught in NPTEL online course from IIT Madras 3 times. So that is all about myself. Good evening, Ektaba. Welcome. This is the link of my Telegram channel. The link is also given in the description box. So those of you who have not joined yet, please join to get notification of all important classes. And also please don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel so that many more new learners can join. And these are the timings of your classes, Monday to Friday at 8:30 PM, Saturday, Sunday off. So don't forget to join me live. Please subscribe the channel and press the bell icon to get notification. Good evening, Rajkishore. Welcome. Okay, so first of all, we will start with Kamala Markandeya, a very important female Indian English novelist. So Kamala Markandeya timeline 1924 to 2004. Okay, so first of all, we will look at her biographical details. Kamala Markandeya was born on 1st January 1924 in Mysore. So she is a South Indian. Good evening, Neetu. Welcome. And her real name was Kamala Purnaya Taylor. Kamala Purnaya Taylor. And वो लिखते थे कमला मार्कंडेया नाम से. ठीक है. Good evening, Cherry. Welcome. She completed her graduation from Madras University and after independence, she moved to Britain and was treated as Indian expatriate. So, इनके वर्क में भी डायस्पोरा का थीम आते हैं. ठीक है. Basically, she is an Indian, but she was an Indian, but she moved to Britain and she was treated as an Indian expatriate. ठीक है. तो biographical details ज़्यादा important नहीं है. We will directly focus on her works. So first work is Nectar in a Sieve, published in 1955. Very major novel, Nectar in a Sieve. Okay, तो इसका plot summary देखते हैं. Subtitle क्या है? A novel of rural India. Remember that, and this is also important. The title is taken from Coleridge's poem Work Without Hope. ये भी शायद एक बार net के question में आया था कि title का source क्या है. Work Without Hope, that is a poem written by Coleridge, जहाँ से title लिया गया. तो मेन कैरेक्टर का नाम क्या है? रुक्मणी. ठीक है. एंड इंडियन नॉवेल से ही आपने देखा होगा, नॉट ओनली इंडियन नॉवेल बट मेजर नॉवेल से ही आते हैं कि कैरेक्टर के साथ नॉवेल को मैच करना, कैरेक्टर नॉवेल मैचिंग. तो इंडियन नॉवेल से इस टाइप का क्वेश्चन ज्यादा ही आते हैं. राइट. आई होप यू हैव नोटिस्ड दैट इन द एग्जाम पेपर. तो मेन कैरेक्टर का नाम हमेशा याद रखना, या फिर और मतलब प्रोटागोनिस्ट के अलावा भी जो मेजर कैरेक्टर्स है उनका नाम. ठीक है. तो नेक्टर इन ए सीव का प्रोटैगनिस्ट कौन है? रुक्मणी. रुक्मणी इज द नैरेटर. शी इज एक्चुअली द डॉटर ऑफ अ विलेज हेडमैन. विलेज हेडमैन मींस हेड ऑफ द विलेज. ठीक है. ये टाइप का पोस्ट है, हेड ऑफ द विलेज. तो रुक्मणी इज द मेंबर ऑफ सॉरी रुक्मणी इज द डॉटर ऑफ अ विलेज हेडमैन. नाउ एट दैट टाइम चाइल्ड मैरिज वॉज देयर. सो शी इज मैरिड टू नथान एट द एज ऑफ 12. Okay, she is married to Nathan at the age of 12, and Nathan is a very kind husband. Okay, but later kya hota hai? She delivers a daughter named Ira. Nathan and Rukmani ka daughter hai Ira, but she is troubled with the idea that she has no son. That is the conditioning of patriarchal society. Okay, conditioning of patriarchal society. Because women are forced to think that if they cannot deliver a male child or a son, then their existence will be futile. So इस टाइप का एक आइडेंटिटी समझाया जाता था. आज भी कुछ कुछ गांव में ये सारी चीजें हैं कि अगर male child ना हो तो women के ऊपर torture होता है. ठीक है. उसको criticize किया जाते हैं society में. तो ये आज भी चल रहा है, but obviously the number is limited. तो उस टाइम में ये बहुत ज्यादा था.
So she has a daughter named Ira. Now society forces him to think that her existence is meaningless because she has no son. Good evening, Papri. Welcome. She comes to her father's house and meets with Dr. Kenny. तो वो एक डॉक्टर की ट्रीटमेंट में आ रहे हैं ताकि उसको एक बेटा मिले, ठीक है? But without informing Nathan, she takes the advice of the doctor and produces five sons, ठीक है? Out of that trauma, out of that guilt feeling, which is aroused in her by the patriarchal society. So Nathan doesn't know it, but taking a particular medicine or any particular treatment, she delivers five sons. ओके, गुड इवनिंग ज्योति, वेलकम। अच्छा, उसके बाद क्या होता है? नेचुरली शॉर्टेज ऑफ फूड, ठीक है? तो शॉर्टेज ऑफ फूड क्रिएट होता है इन द फैमिली। हर टू सन्स वर्क इन फार्म, बट ड्यू टू स्ट्राइक देयर जॉब्स आर लॉस्ट, ठीक है? तो ग्रेजुअली एक बट ग्रेजुअली एक प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, ठीक है? तो इरा इज मैरिड बट हर हस्बैंड अबैंडन्स हर एज शी इज बैरन, ओके? So Ira barren in the sense Ira is married but her husband abandons her as she is barren. Ira means the daughter of Nathan and Rukmani. ठीक है, तो यहाँ पर भी देखो childless, childless woman, तो इनको भी criticize किए जाते हैं society में, ठीक है? So as Ira is childless, so her husband leaves him. Now Rukmani finally delivers her youngest son जिसका नाम था Kuti. Again, Kuti is suffering for food because so many members in the family, but Nathan का उतना ज्यादा income नहीं था, ठीक है? तो last क्या होता है? Ira becomes a prostitute to feed him, ठीक है? Ira becomes a prostitute to feed him. Good evening, Gitu, welcome. Okay, so Ira becomes a prostitute to feed him. Finally, Dr. Kenny decides to take Rukmani's son Silvam as an assistant. बिकॉज वो तो बहुत ही ज्यादा सफर कर रहे हैं ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ फूड. तो डॉक्टर केनी ने ये डिसाइड किया कि एक सन को वो अपने असिस्टेंट में काम देगा, ठीक है? नाउ कुंथी अ प्रोस्टिट्यूट स्प्रेड्स द र्यूमर दैट नाथन हैज गिवन हर टू सन्स. बाकी जो सन उनका है रुक्मणी का, दैट इज द इलेजिटिमेट चाइल्ड एंड मे बी डॉक्टर केनी इज रेस्पॉन्सिबल फॉर दैट. तो ये र्यूमर है जो कुंती नाम का एक प्रोस्टिट्यूट स्प्रेड कर रहा है. Now their land has been sold to a tannery company. Tan करते हैं, मतलब leather company, ठीक है? तो tannery company को sell कर दिया गया है उनके land. Now they are traveling to Murugan and finally Nathan dies. So they are leaving that place because too much criticism they have to bear. Especially Rukmani has to bear these things and लोग ये भी कह रहा है कि Rukmani's five sons are not all legitimate. Nathan is the father of only two sons, but बाकी जो तीन sons है वो illegitimate है, ठीक है? Now when they are traveling to Murugan, Rukmani meets Puli, ठीक है? Now she reveals that Puli is the adopted son of Nathan and Rukmani. ठीक है, बाद में Rukmani ये explain करते हैं कि no she is the he is the adopted son, okay? Adopted son. Now they all accept their lot and try to move forward. So that is the plot of Nectar in a Sea. So kai sare characters hai, to main theme jo hai wo hai childlessness, theek hai? anxiety for male child and also the oppression of patriarchal society in general. ठीक है, so that is the plot. Obviously आप इसको feminist perspective से analyze कर सकते हो इस novel को. So that is the plot of Nectar in a Sieve, Kamala Markandeya's most famous novel. Yes Papri, Nectar in a Sieve. Okay, चलो next आते हैं next novel में, Some Inner Fury. Published in 1985, Some Inner Fury. So basically, this novel has a historical background. It is set in 1942 during the Indian struggle for independence. ठीक है? तो इसका प्लॉट क्या है? इसमें ये भी एक रिलेशनशिप प्रॉब्लम की बात कर रहा है. Between an educated Indian woman whose brother is an anti-British terrorist and a British civil servant who loves her.
ठीक है, तो इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के टाइम एक पिक्यूलियर रिलेशनशिप के बारे में ये नॉवेल है कि द वुमन इज इंडियन, शी इज एजुकेटेड एंड शी लव्स अ ब्रिटिश सिविल सर्वेंट एंड उसी के घर में उसी के भाई एंटी ब्रिटिश टेररिस्ट है. टेररिस्ट मीन्स नॉट एग्जैक्टली टेररिस्ट, एंटी ब्रिटिश जिसको मतलब टेररिस्ट कहते थे ब्रिटिश पीपल, ऑल दोज रेवोल्यूशनरी, ऑल दोज रेवोल्यूशनिस्ट लाइक खुदीराम बोस, लाइक भगत सिंह, लाइक मास्टर दा. सो दे आर कॉन्सिडर्ड एज टेररिस्ट बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट बिकॉज दे चोज द पाथ ऑफ वायलेंस. ठीक है, अदर देन रिक्वेस्टिंग एंड फाइलिंग केसेस, दे हैव चोजन द पाथ ऑफ वायलेंस, सशस्त्र पथ. सो हर ब्रदर इज एन एंटी ब्रिटिश टेररिस्ट, हर ब्रदर इज एसोसिएटेड विद फ्रीडम स्ट्रगल, बट शी लव्स अ ब्रिटिश सिविल सर्वेंट ड्यूरिंग द टाइम ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस. तो इस टाइप का एक प्लॉट है. यस चेरी, एब्सोल्युटली राइट, दिस आर द लाइंस फ्रॉम कोलरिजस पोएम. नेक्स्ट नॉवेल में आते हैं, अ साइलेंस ऑफ डिजायर, पब्लिश्ड इन 1960. साइलेंस ऑफ डिजायर, वेरी इंटरेस्टिंग टाइटल. तो इट हाइलाइट्स द कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन वेस्टर्न मॉडर्निज्म एंड इंडियन स्पिरिचुअलिज्म. ठीक है, और भी कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स है, कॉन्फ्लिक्ट्स बिटवीन साइंस एंड सुपरस्टिशन, बिटवीन फेथ एंड रीजन एंड बिटवीन अ हस्बैंड एंड अ वाइफ. तो कई सारे कॉन्फ्लिक्ट इसके अंदर. ठीक है, तो बेसिकली ये नॉवेल्स उतना इंपॉर्टेंट नहीं है. सबसे इंपॉर्टेंट नॉवेल है नेक्टर इन अ सी. अब बस मेन थीम याद रखना, दैट इज व्हाई आई एम नॉट टेलिंग यू द डिटेल्ड समरीज. ओके, हाँ ये नॉवेल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है बिकॉज ऑफ द टाइटल. ओके, बिकॉज इसमें आप कंफ्यूज मत होना. पोजेशन अ नॉवेल रिटन बाय कमला मार्कंडिया एंड पोजेशन अ रोमांस रिटन बाय, इट्स अ ब्रिटिश नॉवेल रिटन बाय ए एस बियाट. ओके, तो ये जरूर याद रखना, पोजेशन देखकर हमेशा ए एस बियाट मत कर देना. ठीक है, तो पोजेशन इसका सब टाइटल है अ नॉवेल, एंड ब्रिटिश जो नॉवेल है उसका सब टाइटल है अ रोमांस. सो डोंट गेट कंफ्यूज, जिसका प्लॉट टोटली डिफरेंट है एंड पोजिशन एंड नॉवेल इज एब्सोल्युटली डिफरेंट. ठीक है, पब्लिश्ड इन 1964. तो इसका प्लॉट क्या है, ये भी एक हिस्टोरिकल टाइम में ही सेटिंग है, 1949-50s इंडिया. ओके, सो आफ्टर इंडिपेंडेंस, जस्ट आफ्टर इंडिपेंडेंस इसका सेटिंग. तो इसका प्लॉट क्या है, यस ए एस वी आर राइट. गुड इवनिंग जाहिदा, वेलकम. तो लेडी कैरोलाइन बेल, शी इज एन इंग्लिश वुमन and she meets with Valmiki who is painting inside a cave of South India. ठीक है, तो वाल्मीकि मतलब वो वाल्मीकि नहीं है जिन्होंने रामायण लिखा था, तो यहाँ पर वाल्मीकि एक और कैरेक्टर है. तो लेडी कैरोलाइन बेल मीट्स वाल्मीकि, तो वाल्मीकि एक पेंटर है जो केव पेंटिंग करता है. ठीक है, ना शी ब्रिंग्स हिम टू लंडन एज एन एक्सोटिक आर्टिस्ट. तो ये आपने पोस्ट कॉलोनियल थ्योरी में पढ़ा था कि एक्सोटिक इंडिया एंड ऑल द कॉलोनाइज्ड कंट्रीज अपीयर टू बी अ लैंड ऑफ एक्सोटिसिज्म. ठीक है, तो एक मिस्ट्री और ब्यूटी सारी चीजें मिलाकर एक एक्सोटिक फीलिंग क्रिएट होता. तो ये जो लेडी कैरोलाइन बेल ने जब इसको देखा, वाल्मीकि को देखा कि वो पेंट कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली ही इज एन इंडियन प्रोडक्ट. तो एज अ ब्रिटिश वुमन शी फील्स समथिंग मिस्टीरियस अबाउट हिम. तो वो उनको लंदन लेकर आ रहे हैं एंड उसको इंट्रोड्यूस ही ऐसे करवा रहे हैं कि ही इज एन एक्सोटिक आर्टिस्ट. नाउ वाल्मीकि पेंट्स अ गर्ल कॉल्ड एली हु सर्वाइव्स फ्रॉम कॉन्सेंट्रेशन कैंप एज प्रेग्नेंट. ठीक है, तो इस टाइप का पेंटिंग वाल्मीकि कर रहा है कि अ गर्ल हु हैज एस्केप्ड विद अ चाइल्ड फ्रॉम कॉन्सेंट्रेशन कैंप. कॉन्सेंट्रेशन कैंप आप सब जानते हो, जहां पर जीविश पीपल को टॉर्चर किया जाता था ड्यूरिंग द टाइम ऑफ होलोकॉस्ट. यस, ओरिएंटल पीपल आर एक्सोटिक राइट. सो द गर्ल कमिट सुइसाइड. ठीक है, कैरोलाइन कॉम्पेल्स टू सेंड हिम बैक टू इंडिया. कैरोलाइन फिर से वाल्मीकि को इंडिया में वापस भेज रहा है, बट शी इज डीपली अटैच्ड विद द मैन. ओके, शी अगेन विजिट्स टू इंडिया टू रीयूनाइट विद हिम. बार बार वो इंडिया वापस आ रहे हैं एंड इसके पीछे एक और ऑब्सेशन है, ऑब्सेशन टू गेट अ मैन. तो शी इज अ वुमन, शी इज ऑब्सेस्ड टू हैव अ मैन इन हर लाइफ. तो ये एक टाइप का ऑब्सेशन है. ठीक है, अगर मैन ना हो तो वुमन कंप्लीट नहीं होता, ये जो बिलीव है, इस बिलीव से ऑब्सेस्ड होकर के लेडी कैरोलाइन बेल के मन में ये एक ऑब्सेशन क्रिएट हुआ है कि आई मस्ट मीट अ मैन और आई मस्ट गेट अ मैन इन माई लाइफ. वो जो भी हो,
लेकिन एक मैन चाहिए, तो इसलिए वो बार बार इंडिया आ रहे हैं उसके साथ मीट करने के लिए। सो दैट इज द प्लॉट ऑफ अ साइलेंस ऑफ डिजायर, सॉरी दैट इज द प्लॉट ऑफ पोजेशन अ नॉवेल। ओके, सो पोजेशन मीन्स पोजेसिंग अ मेल हियर। अच्छा, नेक्स्ट नॉवल में आते हैं अ हैंडफुल ऑफ राइस। हियर दिस इज ऑल्सो एन इंपॉर्टेंट नॉवल, अ हैंडफुल ऑफ राइस पब्लिश्ड इन 1966। तो बेसिकली नेक्टर इन ए सीव एंड हैंडफुल ऑफ राइस, यही दोनों उनका सबसे मेजर नॉवल। तो इसका मेन कैरेक्टर कौन है? रवि शंकर इज द मेन प्रोटैगनिस्ट। ही इज द सन ऑफ ए पीसेंट फैमिली, अ फार्मर सन। ओके, गुड इवनिंग मंजू, वेलकम। ही डिसाइड्स टू मूव टू अ सिटी टू एस्केप फ्रॉम अ लाइफ ऑफ पॉवर्टी एंड हंगर। ठीक है, नाउ इन द सिटी ही मीट्स अ ब्लैक स्मिथ नेम्ड कर्नल। ठीक है, हियर द सिचुएशन इज ऑल्सो सेम, सिचुएशन इज ऑल्सो सेम मीन्स कि रविशंकर को ये लगता था कि गांव में तो कुछ फैसिलिटीज नहीं है, अगर मैं शहर में आऊं तो मुझे काफी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिलेगा। बट ही इज शॉक्ड टू सी कि शहर में हाल और भी खराब है। शहर में तो लोग बहुत है, फैसिलिटीज बहुत है, बट लोगों को फैसिलिटीज मिल नहीं रहा। जितना फैसिलिटीज है, जितना जॉब्स है, उससे ज्यादा पॉपुलेशन है, जो आज का सिचुएशन है। देखो, हम तो सब ऑलमोस्ट टाउन एरिया में ही रहते हैं, ठीक है, तो क्या वहां पर जॉब इतनी आसानी से अवेलेबल है? बिल्कुल नहीं। जॉब क्राइसिस आज ऑल ओवर द इंडिया, ऑल ओवर द वर्ल्ड चल रहा है, राइट? तो रवि को ये लग रहा था कि इन टाउनशिप यू विल गेट मोर अपॉर्चुनिटीज, बट वहां पर कॉम्पिटिशन भी बहुत ज्यादा है। तो रवि यहाँ पर आकर देख रहा है कि हियर द सिचुएशन इज ऑल्सो द सेम। नाउ जो आज भी हो रहा है, रवि इन स्पाइट ऑफ बीइंग एन एजुकेटेड पर्सन फेल्स टू फाइंड आउट जॉब्स। ये उनको अंदाजा नहीं था, उनको ये लगता था कि गांव में एजुकेशन तो हमें मिल रहा है, बट गांव में अपॉर्चुनिटीज नहीं, शहर में अपॉर्चुनिटीज है। बट जब वो शहर में आते हैं तब उनको ये देखने को मिलता है कि उसके साथ सेम क्वालिफिकेशन का कई सारे स्टूडेंट्स हैं एंड किसी को भी जॉब नहीं मिल रहा। सो इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड आउट जॉब्स। नाउ रवि जॉइंस विद अ ग्रुप ऑफ हूडविंकर्स हु डिसीव पीपल। ठीक है, तो यही होता है बेसिकली, जब देश में अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा होता है तब आपने देखा होगा कि क्राइम बढ़ जाते हैं, राइट? क्राइम बढ़ जाते हैं, मतलब जितने भी इंटेलिजेंट पर्सन है, जितने भी इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स है, वो क्राइम डिपार्टमेंट में आ जाते हैं, साइबर क्राइम में कहो या फिर हैकिंग के दुनिया में कहो, ठीक है, तो वो आ जाते। तो इसका मेन कारण ये है कि लार्ज स्केल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट इज देयर, लार्ज स्केल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट इज देयर। ठीक है, अब हुडविंक का क्या मतलब है? हुडविंक मींस इट इज अ पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ पीपल हु डिसीव अदर्स। ठीक है, जो देखो अभी चल रहा है, जो साइबर क्राइम में तो यही होता है कि लोग आपको डिसीव कर रहे हैं, आपको फोन करके ये कहा जाता है कि आपके बैंक अकाउंट को सीज कर दिया जा रहा है, तो प्लीज ओटीपी सेंड करो। ठीक है, तो आप अगर ओटीपी बता देते हो तो आपके अकाउंट से मनी गायब हो जाता, ये आज भी हो रहा है। तो इसको, ये भी एक टाइप का हुडविंक है जो लोगों को डिसीव करता है। तो रवि एक इसी टाइप का ग्रुप में ज्वाइन कर रहे हैं। गुड इवनिंग एलन मास्क, वेलकम। ही गेट्स इन्वॉल्व्ड इन अंडरवर्ल्ड क्रिमिनल एक्टिविटीज। आप देखो, जो मैंने अभी आपको बताया, अंडरवर्ल्ड क्रिमिनल दुनिया में वो अंडरवर्ल्ड के डॉन बन रहे। मेन कारण यही है कि अनएम्प्लॉयमेंट। लेटर ही टेक्स द जॉब ऑफ एन असिस्टेंट ऑफ अ टेलर नेम्ड ओपू। एक टेलर बन रहा है, ठीक है, एंड ही लिव्स इन एन ओवर क्राउडेड बोर्डिंग हाउस। इस जॉब के कारण उनको एक बोर्डिंग हाउस में रहना पड़ रहा है। नाउ अगेन, नाउ ही रियलाइजेस द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ सिटी लाइफ एंड ही कंपेयर्स द सिटी विद अ जंगल। ओके, गुड इवनिंग शिवचरण, वेलकम। यस, फ्रॉड पीपल। फाइनली ही फॉल्स इन लव विद ओपूस डॉटर नोलिनी एंड मैरिज हर। ये नोलिनी वो नोलिनी नहीं है जो रोजी का नाम था इन द गाइड। ओके, डोंट गेट कंफ्यूज, वहां पर भी रोजी का नाम था नोलिनी, बट वो नोलिनी नहीं है, इसका ओरिजिनल नाम ही है नोली। ठीक है, बट आफ्टर द डेथ ऑफ नलिनी'स फादर द बर्डन ऑफ द होल फैमिली फॉल्स ऑन रवि। एब्सोल्युटली, बिकॉज उसके हाथ में तो उतना पैसा नहीं था। ही बीट्स नलिनी इन एंगर व्हेन ही फाइंड्स हिम इन द हाउस ऑफ पुट्टना हर सिस्टर्स हस्बैंड। तो पूरे के पूरे जो एंगर है वो नलिनी के ऊपर जाके पड़ रहा है। हिज सन राजू डाइज ड्यू टू हिज नेग्लिजेंसी ऑफ कॉलिंग अ डॉक्टर। पैसा तो नहीं, ठीक है, इस कारण नलिनी फाइनली डेजर्ट्स हिम एंड रवि इज लेफ्ट इन द सेम पोजीशन वेयर ही वाज अर्लियर। सो इट्स, आई थिंक इट्स अ वेरी रेलिवेंट नॉवेल इन टुडेज सोसाइटी।
ठीक है, ये हर यूनिवर्सिटी के सिलेबस में होना चाहिए, अ हैंडफुल ऑफ राइस, बिकॉज आज हम सबका कंडीशन यही है कि जस्ट टू टेक अ हैंडफुल ऑफ राइस, सिर्फ सर्वाइवल के लिए हम सभी पागल की तरह पागलों की तरह भाग रहे हैं जॉब के लिए, बट जॉब नहीं मिलता किसी भी डिपार्टमेंट में, देखो प्रॉपरली जॉब नहीं मिलता, तो टोटली एक मतलब फ्रस्ट्रेटेड सिचुएशन क्रिएट होता है, एंड रवि इज ऑल्सो फ्रस्ट्रेटेड. यस एब्सोल्युटली, रवि हैज एजुकेशन बट ही इज अनेबल टू लीव अ गुड लाइफ विद हिज एजुकेशन. आज तो बहुत ही ज्यादा हुआ कि हम सबके पास एजुकेशन है बट जॉब मिल रहा है बहुत ही कम लोगों को, और वो भी करप्शन के कारण. ठीक है, तो वेरी रेलिवेंट नॉवल इन टूडे सिनेरियो, अ हैंडफुल ऑफ राइस, राइट. चल, तो ये था अबाउट कमला मार्कंडेय, ज्यादा वर्क्स नहीं है, बस ये दोनों नॉवल बहुत इंपॉर्टेंट है, नेक्टर इन ए सीव एंड अ हैंडफुल ऑफ राइस. यस, इट डिपिक्ट्स द लाइफ ऑफ अस, एब्सोल्युटली, स्पेशली दोज पीपल हु लिव इन वेस्ट बंगाल, इट इज टोटली फ्रस्ट्रेटिंग, राइट. चल नेक्स्ट आते हैं झुंपा लाहिड़ी, अनदर इम्पोर्टेंट राइटर. झुंपा लाहिड़ी 1967 टू प्रेजेंट इज हर टाइम लाइन. तो झुंपा लाहिड़ी ओरिजिनल नेम वॉज नीलांजना सुदेशना झुंपा लाहिड़ी, तो ठीक है, तो ये याद रखना, नीलांजना सुदेशना झुंपा लाहिड़ी. शी वॉज बोर्न इन लंडन इन द फैमिली फ्रॉम एन इंडियन इमिग्रेंट फ्रॉम वेस्ट बंगाल, शी इज अ बंगाली बट शी वॉज बोर्न इन लंडन. ओके, एंड दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, शी इज द फर्स्ट साउथ एशियन टू विन पुलित्जर प्राइज फॉर इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज, पब्लिश्ड इन 1999. हाँ यस, जिमी इज एन एग्जाम्पल ऑफ दैट, राइट मंजू, जिमी पॉटर इन लुक बैक इन एंगर. यस, ऑल्सो लाइक लकी जिम. यस, तो पुलित्जर प्राइज फॉर इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, 1999 में उनको मिला था पुलित्जर प्राइज. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसी के बात करेंगे, इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज. ठीक है, तो ये बेसिकली एक स्टोरी कलेक्शन है, इट इज अ शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन. ठीक है, तो इसमें इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज नाम से ही एक स्टोरी है, तो वही स्टोरी का समरी मैं आपको बता रही हूँ. ठीक है, एक्चुअली इट इज अ कलेक्शन बट कलेक्शन का नाम और एक स्टोरी का नाम सेम, तो वो स्टोरी का समरी क्या है वो मैं आपको बता रही हूँ. यस, तो मिस्टर एंड मिसेस दास दे आर द मेन कैरेक्टर, दे विजिट देयर कंट्री ऑफ हेरिटेज. ठीक है, वो घूमने जा रहे हैं एंड उसके जो टूर गाइड है उसका नाम है मिस्टर कपाशी. मिस्टर कपाशी इज द टूर गाइड. नाउ कपाशी नोटिसेस द इंडिफरेंस ऑफ द पेरेंट्स टूवर्ड्स देयर चिल्ड्रन, तीन चिल्ड्रन है उनके साथ, रॉनी बॉबी एंड टीना, बट द टूर गाइड नोटिसेस दैट द पेरेंट्स हैव नो प्रॉपर केयर फॉर देयर चिल्ड्रन. ठीक है, तो ग्रेजुअली क्या होता है, मिस्टर कपासी बिगिंस टू डेवलप अ रोमांटिक रिलेशनशिप विद मिसेस दास, एंड इस रिलेशनशिप के कारण उनको ये पता चलता है कि बॉबी इज एक्चुअली दे आर इलेजिटिमेट सन. ठीक है, बॉबी इज एन इलेजिटिमेट सन, तो इसी के थ्रू प्लॉट चलता है एंड दैट इज वाई द कलेक्शन इज टाइटल्ड एज इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज. मेलोडीज मीन्स प्रॉब्लम, जितने भी प्रॉब्लम है हमारे लाइफ में उनको यहाँ पर इंटरप्रेट किए जा रहे हैं. इज इट स्टक? नो, आई डोंट थिंक इट इज स्टक. जायदा एक बार रिफ्रेश कर लो, वीडियो तो सही चल रहा है, नेट भी सही है. तो बॉबी इज एन इलेजिटिमेट, हाँ जो मैं बता रही थी कि इट टॉक्स अबाउट प्रॉब्लम्स. तो इसमें कौन कौन से शॉर्ट स्टोरीज है, अ टेम्पोररी मैटर, ये बस टाइटल है, व्हेन मिस्टर पिरजादा केम टू डाइन, इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज, अ रियल दरवान, मिसेस यस दिस ब्लेसेड हाउस, द ट्रीटमेंट ऑफ बीबी हल्दार, द थर्ड एंड फाइनल कंटिनेंट, दीज आर द शॉर्ट स्टोरीज. ठीक है, दीज आर द शॉर्ट स्टोरीज इंक्लूडेड इन द कलेक्शन. ओके, नेक्स्ट वर्क में आते हैं द नेम सेक, ये नॉवेल है, पब्लिश इन 2003, द नेम सेक. तो बेसिकली झुंपा लाहिड़ी इज फेमस फॉर दिस कलेक्शन, इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज, बट ये नॉवेल्स भी उनका इम्पोर्टेंट है, हर डेब्यू नॉवेल, दैट इज वाई इम्पोर्टेंट, द नेम सेक. ठीक है, तो इसमें देखो नेम सेक इसलिए है, ये इसका प्लॉट ही बहुत इंटरेस्टिंग है. तो मेन कैरेक्टर है एक बंगाली ब्राह्मीन फैमिली, अशोक गांगुली एंड अशिमा गांगुली, बंगाली कपल, ब्राह्मीन कपल, दे आर फ्रॉम कैलकाटा बट दे आर लिविंग इन मैसाचुसेट्स. देखो अगेन इमिग्रेंट का थीम बार बार आ रहा है, इमिग्रेंट, डायस्पोरा, अवे फ्रॉम
मदरलैंड, ठीक है, सो दे आर बाय नेचर दे आर बंगाली बट दे लिव इन मैसाचुसेट्स, ठीक है। अच्छा, Oshima is very lonely after delivering her baby as for her America is not a suitable place to adjust. America is not a suitable place to adjust. So again देखो Oshima adjust नहीं कर पा रहे अपने आप को in American condition में and Oshima becomes very much depressed after delivering her baby because she wants that delivery be conducted in India. ठीक है, but India में तो नहीं हुआ तो अमेरिका में उनको अच्छा नहीं लग रहा अशिमा। दे वेट फॉर अशिमाज ग्रैंड मदर टू कम एंड गिव द चाइल्ड अ नेम एज पर हिंदू कस्टम, ठीक है। तो नामकरण सेरेमोनी होता है हिंदू ब्राह्मण फैमिली में, तो दे आर एंड नामकरण ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें होता है, हर पर्सन नामकरण नहीं करता, जो मतलब परिवार के जो सीनियर है वही नामकरण करता है एंड उसका भी एक लंबा रिचुअल मेंटेन होता है, एक प्रॉपर फंक्शन होता है इसका, ठीक है। तो दे आर वेटिंग फॉर अशिमाज ग्रैंड मदर बिकॉज ग्रैंड मदर को सारी रूल्स पता है, तो वो आकर प्रॉपरली हिंदू वे में इस बच्चे का नामकरण करे, ठीक है। बट द ग्रैंड मदर नेवर अराइव्स, सो दे अशिमा एंड अशोक ये दोनों ने अपने बच्चे का नाम दिया गोगोल एज पर द नेम ऑफ द फेमस रशियन राइटर निकोलाई गोगोल का नाम आप सबने सुना है, तो निकोलाई गोगोल के नाम से वो खुद ही अपने बच्चे का नाम रखते हैं गोगोल, यस नेम इज फ्रॉम निकोलाई गोगोल। बट गोगोल बिगिंस टू हेट हिज नेम व्हेन हिज फ्रेंड्स स्टार्ट टीजिंग हिम इन स्कूल, ठीक है। तो गोगोल को ये नाम पसंद नहीं था, मतलब कितना गोल गोल टाइप का नाम है, तो गोगोल इज सेइंग दैट आई एम अ बंगाली बॉय, तो लोग बहुत उनको चिढ़ाते थे कि यू आर गोल गोगोल को गोल कहते थे, ठीक है। तो बच्चे को पसंद नहीं आया नाम, he changes his name from Gogol to Nikhil Gangi. Again देखो Nikhil and Nikolai पास पास है, ठीक है। तो उन्होंने खुद ही अपना नाम चेंज कर लिया कि no I will not be Gogol, I will be Nikhil Gangi, which is a beautiful name. And he decides, but he decides to grow up as an American. उनका नाम तो उन्होंने बंगाली लिया Nikhil Ganguly, but he wants to grow up as an American. And he starts enjoying parties, smoking, enjoys with girls. मतलब जो भी western custom है, western tradition है, उनके साथ उन्होंने अपने आप को adjust कर लिया. But Oshima cannot adjust herself. ठीक है. And gradually he is emotionally detached from his parents. Then he falls in love with a girl called Maxine, एक foreign girl Maxine, and decides to move to Ohio. ठीक है. So when his son moves to Ohio, Ashok dies of heart attack and Oshima wants him to meet Moushumi who is a Bengali girl and Oshima ko yahi pasand tha ki Moushumi ke saath Nikhil ka agar marriage ho jaye because traditional ek matlab ghar ki bahu banegi but Nikhil doesn't want that. Nikhil rejects as she is a Bengali. Dekho automatic ek foreign cheeze unke dimag mein aa rahe hai ki I am the western मैन तो आई कैन नॉट मैरी अ बंगाली वुमन, बट एक्चुअली बाय नेशनलिटी बाय कल्चर ही इज आल्सो अ बंगाली, हिज नेम इज आल्सो बंगाली बट ही हेट्स बंगाली कल्चर, ठीक है। यस बंगाली नेम एंड वेस्टर्न लाइफस्टाइल, राइट, यस यस राइट एकदम, ही वाज रीडिंग ओवरकोट बाय गूगल, राइट। ग्रेजुअली फील्स अट्रैक्टेड टू हर एंड फाइनली मैरिज हर, बट फाइनली निखिल मैरिज मौसमी, बट Moushumi deserts him, lonely again, except, sorry, Moushumi deserts him finally. Moushumi ko wo pasand nahi aa rahe the because he is still western in mindset and he becomes lonely again and he accepts his name as Gogol. So, jo unka original naam tha, wahi unhone accept kar liya. So, that is namesake. Okay, next novel hai Unaccustomed Earth, published in 2008. Unaccustomed Earth. तो इसका प्लॉट क्या है, इट इज ऑल्सो अ कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज एंड द टाइटल इज टेकन फ्रॉम, याद रखना टाइटल इज टेकन फ्रॉम द कस्टम हाउस, ये क्या था, दिस इज द प्रीफेस टू द नॉवेल स्कारलेट लेटर। तो प्रीफेस में जो लंबा एक डिस्क्रिप्शन है कस्टम हाउस का, वहां से ये टाइटल लिया गया, ठीक है। एंड ये कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज है, बट द टाइटल स्टोरी अनअकस्टम्ड आर्ट इसी नाम का एक स्टोरी है, तो उसमें दिखाया गया है कि अ फादर हु विजिट्स हिज डॉटर रूमा'स न्यू होम, ओके।
तो रूमा क्या कर रहे हैं, रूमा हैज लेफ्ट हर लीगल सर्विस आफ्टर मैरिज बट हर फादर वांट्स हर टू कंटिन्यू द जॉब, जो हमेशा होता है मैक्सिमम केसेस में कि आफ्टर मैरिज बहुत सारे वुमेन को जॉब छोड़ना पड़ता है ड्यू टू प्लेस प्रॉब्लम, ठीक है, या फिर ड्यू टू इन लॉज प्रेशर। आज भी बहुत आज भी एकदम गांव एरिया में ये कॉन्सेप्ट है कि घर की बहू को घर में ही रहना है, उसको बाहर काम करने नहीं जाना। तो अगर एक वुमेन शादी से पहले वो कोई जॉब करता है तो शादी के बाद उनको जॉब छोड़ना भी पड़ता है। तो रूमा के पास भी वही चीज है, बट रूमा फादर वांट्स हर टू कंटिन्यू द जॉब एज अ लॉयर। हर सन आकाश इज कंप्लीटली अमेरिकन एंड फील सरप्राइज हियरिंग बंगाली फ्रॉम हिज ग्रैंडमदर। देखो ऑलमोस्ट सेम जो हमने लास्ट नॉवेल में देखा, ऑलमोस्ट सेम। रूमास फादर इज नाउ एंजॉयिंग लिबर्टी विद अ न्यू वुमन, ठीक है। Now both father and daughter feel afraid to communicate the fact that they are not Bengali now but more American. वो अपने आप को अमेरिकन सोचने लगता है, ठीक है। Hell, even a choice of accommodations, only goodness, nobody's business, Hema and Kaushik, these are the major short stories of this collection. तो देखो same theme है कि conflict between western tradition and indian culture and how western tradition को अपनाते हुए आप अपने society अपने culture को hate करने लगते हो, that is the main thing. Okay, last work आज की class का, that is lowland, the lowland, okay, published in 2013, very recent work, the lowland. तो lowland में दोनों brother की बात हो रही है, again bengali brother subhash and udayan. They are born in Taligonj, Calcutta, Kolkata. ठीक है, तो टालीगंज में बर्थ है। Now Udayan embraces the Naxalite movement. Naxalite movement जो हुआ था बंगाल में, तो Naxalite movement के साथ Udayan is associated. While Subhash moves to Rhode Island for further studies, means abroad. Subhash जा रहे हैं abroad study करने के लिए, and Udayan is closely associated with Naxalite movement. Now later Subhash comes to know that Udayan has married a Hindu girl called Gauri. ठीक है, but Subhash वो तो foreign में है, वो foreign की culture के साथ associate हो रहा है. Subhash enjoys intimacy with Holly, a foreign girl. ठीक है, Subhash returns to Calcutta and finds Gauri is impregnated by Udayan. He learns that the family is planning to take the child and deserts her. ये plan family में चल रहा है, ये Subhash को पता चल रहा है. Udayan is killed when Gauri and his parents are caught by the police. ठीक है, Subhash requests Gauri to marry him. Okay, now she gives birth to Bela but feels uncomfortable for her father's identity. ठीक है, तो she feels very much upset for that. Now Gauri neglects the child and pursues doctorate degree. ठीक है, गौरी के अंदर भी यस क्लैश बिटवीन आइडेंटिटी, गौरी के अंदर भी ये ट्रॉमा चल रहा है. तो गौरी नेग्लेक्ट्स हर चाइल्ड बिकॉज हर चाइल्ड हैज नो पर्टिकुलर फादर आइडेंटिटी ऑफ द फादर. ठीक है, दे कंसील द आइडेंटिटी ऑफ उदयन फ्रॉम बेला. बेला को ये पता ही नहीं है कि उसका असली पापा तो उदयन. बेला नोज दैट उदयन इज हर अंकल एंड सुभाष इज हर फादर. ठीक है, बट फाइनली बेला ऑल्सो ग्रोज अप एज मेंटली अनस्टेबल एंड शी नीड्स असिस्टेंट असिस्टेंस ऑफ अ साइकियाट्रिस्ट. उनके अंदर भी एक प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है. फाइनली सुभाष कम्स टू नो दैट बेला इज इम्प्रेग्नेटेड बाय समवन बट द फादर इज अननोन. ठीक है, नाउ सुभाष डेवलप्स अनदर रिलेशनशिप विद एलिस हु इज एक्चुअली द टीचर ऑफ बेला. He decides to tell her the real parentage and Bela is shocked to hear that Udayan is her actual father and Subhash is her uncle. But Bela forgives him and finally Bela gives birth to Meghna. ठीक है, Bela का एक daughter होता है Meghna and at the end of the novel Subhash and Elise marry. तो कई सारे character हैं, basically main theme यही है कि relationship complication. Relationship complication, that is the main thing. Okay, so that is about the lowland. Okay, so that is about Jhumpa Lahiri and Kamala Markandeya. These are the major works. इसके बारे में और भी डिटेल में एक बार देख लेना इंटरनेट से या फिर अगर आपके पास बुक है तो. ठीक है, so
So that is the end of today's class. Thank you all for joining. This is the link of my Telegram channel. Those of you who have not joined yet, please join to get notification of all important classes. So we will meet again Monday at 8:30 p.m. with a new topic. So don't forget to join me live. Please subscribe the channel and press the bell icon to get notification. Okay, so thank you all. Bye bye everyone. Good night. See you all Monday at 8:30 p.m.